सारे भाई है ना भाई, राम राम। ये भाई अपने डॉग का ट्रीटमेंट कराने आए थे। भाई काफी अच्छा रिजल्ट है। हम चौथी बारी आए हैं और चौथी बारी है भाई, चौथी बार में इतना बढ़िया रिजल्ट मिला है जैसे हम सोच भी नहीं रहे थे, इतना अच्छा रिजल्ट मिला है। और आप देख सकते हो भाई डॉग की कंडीशन, आप फेस वगैरह भी देख सकते हो, इसका काफी बढ़िया रिजल्ट है। तो अगर आपको भी आप किसी भी तरीके का ट्रीटमेंट करवाना है तो आप भाई से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो भाई आइए, आपका मोस्ट वेलकम है और काफी कम रेट में आपके डॉग का इलाज होगा हमारे पास।